الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير میری مقدس ماؤں اور پاک باطن بہنوں, ساری کائنات کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا ہے. اس کائنات کو اللہ تبارک و تعالی نے سجایا ہے اور بہترین سجایا ہے. ایسی سجاوٹ کسی بھی ذات کے بس کے باہر ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات میں سب سے پہلا جو خاندان بھیجا ہے, وہ خاندان ایک پاک مرد اور پاک خاتون پر مشتمل تھا. کائنات کی انہی دو افراد کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے پوری کائنات میں برکت عطا فرمائی, اور پھر دھیرے دھیرے اللہ تبارک و تعالی کے بندے اس روئے زمین پر آباد ہونے لگے. اللہ تعالی نے بحیثیت انسان کسی کو کسی پر کوئی فضیلت نہیں عطا فرمائی. بحیثیت انسان اللہ تعالی نے ہر ایک کو برابر بنایا ہے, چاہے وہ مرد ہو یا کوئی خاتون. اور اس بات کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کی اس آیت میں صاف بیان فرمایا ہے کہ یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا. اے تمام انسانوں, اے تمام لوگوں, ہم نے تم سب کو ایک پاک مرد اور ایک پاک خاتون کے ذریعے سے وجود بخشا, اور پھر تم کو قبیلوں میں اور خاندانوں میں تقسیم کیا ہے, برادریوں میں تقسیم کیا ہے. صرف اس کی وجہ یہ ہے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. یہ کوئی عار کی اور ذلت کی بات نہیں ہے, اور نہ ہی کسی فخر کی بات. کوئی سید ہے یا کوئی پٹھان ہے یا کسی اور ذات برادری سے اگر تعلق رکھتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فخر کی چیز یا ذلت کی چیز نہیں قرار دی, بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کو قرآن پاک میں صاف ارشاد فرما دیا ہے کہ اس کی حیثیت بالکل وہی ہے جو تمہارے ناموں کی. کسی کا نام عبداللہ ہے, کسی کا نام عبد الرحمن ہے, کسی کا نام فاطمہ ہے, تو کسی کا نام عائشہ ہے, تو کسی کا نام سلمہ ہے. یہ سب اللہ تبارک و تعالی نے اس لیے بنایا ہے تاکہ آپ ایک دوسرے کو پہچان سکیں. یہی حال ذات اور برادری کا ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ تم میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک فضیلت اور افضلیت کا حامل وہ ہے جو اللہ کا سب سے زیادہ پاس و لحاظ کرنے والا, سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا, سب سے زیادہ پرہیزگار, سب سے زیادہ متقی, ہر قدم اور ہر لمحے کو اللہ کی مرضیات کے مطابق گزارنے والا, وہ ہے اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ افضل, سب سے زیادہ بلند, سب سے زیادہ اعلیٰ. اس کے علاوہ دنیا نے جو جال بنایا ہے, دنیا نے جو قانون بنایا ہے, دنیا کے وہاں جو دستور ہے افضلیت کا, اللہ کے وہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف یہ بات ارشاد فرما دی ہے, لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأسود علی احمر ولا لأحمر علی اسود الا بالتقوی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. لوگوں, کان کھول کر سن لو, نہ کسی عربی کو عجمی پر فضیلت ہے, نہ کسی کالے کو گورے پر فضیلت ہے, کسی کو کوئی فضیلت نہیں. افضلیت کا حامل وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں, جس کا کردار اچھا ہے, جس کا باطن اچھا ہے, جس کا اندرون اچھا ہے, جو پاک صفت ہے, پاک اوصاف کا مالک ہے. اللہ کے نزدیک وہی کامل ہے, وہی مکمل ہے, باقی ساری دنیا کی چیزیں ناقص ہیں. وہ کسی بھی برادری سے تعلق رکھتا ہو, حضرت بلال کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت بلند مقام عطا فرمایا صرف اس وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالی کا ڈر ان کے دل میں تھا.
और अबू तालिब को अल्लाह तबारक व ताला ने खाक में मिलाया, सिर्फ इस वजह से कि वो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते थे, अल्लाह की नज़र में मुत्तकी नहीं थे, हालांकि वो सादात में से थे। साफ पता चलता है इन वाकयात की रोशनी में कि अल्लाह के वहाँ अफजलियत का हामिल वह शख्स है जो अल्लाह से सबसे ज़्यादा डरने वाला हो। मुत्तकी उसे कहते हैं जो अल्लाह तबारक व ताला की मना की हुई चीज़ों से बचने वाला हो। अल्लाह तबारक व ताला जिन चीज़ों से नाराज़ होते हैं उन चीज़ों से परहेज़ करने वाला हो, ऐसे शख्स को अल्लाह के वहाँ मुत्तकी कहते हैं। इसमें सबका बराबर का हिस्सा है, सिर्फ मर्दों का हिस्सा नहीं है, सिर्फ खातून इस्लाम का हिस्सा नहीं है, बल्कि हर शख्स को अल्लाह तबारक व ताला ने बराबर का हिस्सा दिया है। जो भी होगा, और कुरान में इन चीज़ों को साफ तौर पर बयान कर दिया गया। अगर आप ख्वाजा मईनुद्दीन चिश्ती का नाम सुनती हैं, अगर आप सुल्तानुल मशायख हज़रत निज़ामुद्दीन अवलिया का नाम सुनती हैं, अगर आप शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी का नाम सुनती हैं, तो यकीनन आपने हज़रत राबिया बसरिया का भी नाम सुना होगा। वह ख़ातून थी, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने बुलंद मकाम अता फरमाया। और जब खातून नेक बनती है, जब किसी खातून के अंदर अल्लाह का डर पैदा हो जाता है, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला उसके ज़रिए से पूरी नस्ल इंसानी को सुधार देते हैं, सवार देते हैं। मेरी नज़र में अगर हमारी माओं के लिए, अगर हमारी बहनों के लिए सबसे बेहतरीन कोई आइडियल है, तो हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ात। आप उन्हें देखें किस तरह के उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है, किस तरह से वो रहा करती थी, कैसे बुलंद मकाम अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें अता फरमाए थे, कितनी मोहब्बत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे फरमाया करते थे, और अल्लाह तबारक व ताला की नज़र में कितनी बरगुजीदा थी वो हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा। हमारे और आपके लिए आइडियल, हमारी माओं के लिए आइडियल, हमारी बहनों के लिए आइडियल उनकी ज़ात है, किस तरह से वो दुनिया से गुजर गई और किस तरह से उन्होंने अल्लाह को राज़ी कर लिया। हदीस पाक में आता है कि एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा के मकान की तरफ गए, दस्तक दी, इजाज़त तलब की कि बेटी अंदर दाखिल हो सकता हूँ। ये इस्लामी तहजीब है, ये इस्लाम की सकाफ़त है कि आप अपने घर में भी बग़ैर इजाज़त के दाखिल न हों। हदीस में इसकी तफसीलात मौजूद हैं। अल्लाह के नबी ने इजाज़त तलब की, हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा फरमाने लगीं, अब्बा जान अपनी चादर अंदर फेंक दीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर अंदर फेंकी, हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा ने अपने जिस्म अतहर को उससे ढांपा, और फिर उसके बाद अल्लाह के नबी को इजाज़त दी और आप अंदर गए। कहने लगी, अब्बा जान कोई कपड़ा नहीं है, कोई कपड़ा नहीं है, खबरदार मेरी बहनों मेरी माओं यहाँ पर रुक जाइए, खबरदार एक लम्हे के लिए भी ये मत सोचना कि हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा गरीब थी, अल्लाह का वास्ता है आपको, एक लम्हे के लिए आपके दिल में ये बात ना आ जाए कि हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा गरीब थी, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें कपड़ा नहीं मुयस्सर फरमाया था, आपसे हज़ार गुना वो मालदार थी, आपसे हज़ार गुना। अगर आप ये समझती हैं कि अल्लाह ने हमें माल से नवाजा है, इसलिए हमें हम पाँच पाँच हज़ार के सूट पहनते हैं, अल्लाह तबारक व ताला ने हमें आराइश दी है, अल्लाह तबारक व ताला ने आयश व इशरत की ज़िंदगी दी है, इसलिए हम जितना चाहें खर्च कर सकते हैं, अल्लाह की कसम हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा के सिलसिले में आमाल को तो छोड़ दीजिए, माल में भी अगर आप उनसे कंपेयर करें तो उनके पैरों के धूल के बराबर नहीं। लेकिन उन्होंने इस गुरबत को अख्तियार किया था, उनको पता था कि अल्लाह की रिजा इस ज़िंदगी में है, उनको मालूम था कि अल्लाह हमसे राज़ी होगा इस ज़िंदगी को अगर हम गुजारेंगे। हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा के बारे में हदीस के अंदर ये बात आती है कि तीन काम वो बैक वक्त किया करती थी। पहला काम कुरान पाक की तिलावत करती, दूसरा काम चक्की चलाती, तीसरा काम हज़रत हसन को झूला झुलाती। तीन काम बैक वक्त किया करती थी। अल्लाह के नबी दाखिल हुए और कपड़ा नहीं था, कपड़ा दिया, गुरबत की ज़िंदगी उन्होंने अख्तियार की थी। मुसल्ले पर खड़ी हुई नमाज अदा करने के लिए, मुसल्ले पर खड़ी हुई गशी तारी हो गई, बेहोश होकर गिर पड़ी। कहने लगी, अब्बा जान आज पाँच दिन हो गए हैं, मैंने कोई खाना नहीं खाया है। अल्लाह के नबी ने कहा, बेटी मुसल्ला पलट कर देख, मुसल्ला पलटती हैं तो ज़मीन सोने की है। मेरी बहनों, अगर आप ये समझती हैं कि फ़ातिमतुज़्ज़हरा गरीब थी, तो अल्लाह की कसम वो गरीब नहीं थी, बहुत मालदार थी। उन्होंने इस गुरबत की ज़िंदगी को अख्तियार किया था, मुसल्ला पलटा तो देखा ज़मीन सोने की। अल्लाह के नबी फरमाने लगे, मेरी लाडली बेटी, मेरी चहीती बेटी, पसंद कर ले, ले ले जो तेरा मन करे, लेकिन याद रखना कयामत के दिन इसका तुझे हिसाब देना पड़ेगा।
हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा की आँखों में आंसू आने लगे और फरमाने लगी, अब्बा जान मुझे ये दौलत नहीं चाहिए, मैं अल्लाह की रिज़ा चाहती हूँ, मुझे बस अल्लाह की रिज़ा चाहिए। मेरी माँ और बहनों, हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा की सीरत हमारे लिए इसलिए नमूना है क्योंकि जब हमारी माएँ हमारी बहनें ऐसी होंगी तो अल्लाह तबारक व ताला उनकी गोद में हज़रत हसन और हुसैन को पैदा फरमाएँ। आप जानती हैं हज़रत हसन और हुसैन का कितना बड़ा मकाम है, कितना बड़ा मर्तबा है। यही वो दो अशखास हैं जिन्होंने मिल्लत की खातिर अपनी जान गंवा दी। यही दो फ़र्द हैं, यही दो इस्लाम के सिपाही और फरजंद हैं जिन्होंने इस्लाम की बका की खातिर, इस्लाम के तहफ़ की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। ना तो हुकूमत की परवाह की, ना चौधराहट की परवाह की, यहाँ तक कि अपनी जान की भी परवाह नहीं की और छोटे छोटे मासूम बच्चों की भी परवाह नहीं की। जब एक माँ नेक बनती है, जब एक बहन नेक बनती है तो अल्लाह तबारक व ताला उसके ज़रिए से नस्लों में ईमान की बादें बहारी चलाते हैं। आज हम और आप ये शिकायत करते हैं कि हमारी औलादें सालेह नहीं हैं, हमारी औलादें फरमा बरदार नहीं हैं। लेकिन मेरी बहनों, मेरी माओं, क्या कभी हमने अपने ऊपर गौर किया है? क्या कभी हमने ये सोचा है या कभी सोचने की ज़हमत गवारा की है कि हम कैसे हैं, हम किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं? ख्वाजा निजामुद्दीन अवलिया रहमतुल्लाह अलैह की माँ के बारे में आता है, वह कहते हैं वो खुद कि हमारी माँ इतनी सालेह थी, इतनी नेक थी और इस तरह से उन्होंने हमारी तरबियत की कि उनकी बताई हुई एक एक बात, जब कोई मशक्क़त, जब कोई परेशानी हम पर आती है तो वो बातें उनकी हमारे जहन में घूमने लगती हैं। वो खुद फरमाते हैं कि हम पर फाके पर फाके होते थे, फाके पर फाके होते थे और जिस दिन फाके का नंबर होता तो हमारी माँ कहती कि बेटा आज हम सब अल्लाह के मेहमान हैं, बेटा आज हम सब अल्लाह के मेहमान हैं। फरमाते हैं कि एक मर्तबा ऐसा हुआ कि एक रिश्तेदार आए और उन्होंने ढेर सारा गल्ला हमारी माँ को दे दिया। वो कई दिन तक चलता रहा, 3-4 दिन तक मुसलसल वो गल्ला चलता रहा, खाना ख़त्म नहीं हुआ। मुझे बेचैनी थी, मैं सुनना चाहता था अपनी माँ की ज़बान से वो अल्फाज, इसलिए मैंने माँ से कहा, अम्मा जान ये गल्ला कब ख़त्म होगा, ये खाना कब ख़त्म होगा। मेरी माँ और बहनों, औलाद की ऐसी तरबियत करो। आज हम डराते हैं अपने बच्चों को, शेर आ जाएगा, भालू आ जाएगा। आप क्यों नहीं कहती अपने बच्चों से कि नमाज नहीं पढ़ोगे तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा, दीन पर नहीं चलोगे तो रसूलुल्लाह नाराज़ हो जाएंगे। आप शेर का डर बिठाते हैं। उलमा कहते हैं कि जो शख्स इन जानवरों से अपने बच्चों को डराता है तो फिर वो बच्चे बुज़दिल होते हैं, बुज़दिल। अल्लाह से डराइए और तरबियत ऐसी कीजिए, बचपन में जो बातें बैठ जाती हैं फिर वही आगे चलकर काम आती हैं। 3-4 दिन गुजर गए, कहते हैं आखिरकार वो लम्हा आया जब घर का गल्ला ख़त्म हो गया और माँ ने फिर एक बार कहा, बेटा आज हम सब अल्लाह के मेहमान हैं। अपने बच्चों को अल्लाह का मेहमान बनाइए। एक बुज़ुर्ग का वाक़िया बयान किया जाता है कि वो रोज़ाना माँ से खाना मांगते, जब खाना तलब करते तो माँ कहती कि बेटा मैं खाना नहीं दे सकती, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह तुम्हें खाना अता करेगा। वो मुसल्ले पर जाते, नन्हे मुन्ने हाथ फैलाकर अल्लाह तबारक व ताला से दुआएं करने लगते और दुआ करते तो उनकी माँ चुपके से खाना रख दिया करती थी। वो आते देखते कहते, माँ देखो अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे लिए खाना भेज दिया, हमने अल्लाह से मांगा, अल्लाह ने हमें खाना दे दिया। इत्तफाक़ एक दिन ऐसा हुआ कि माँ उनकी खाना रखना भूल गई, उनकी वही आदत बनी थी, वही तरीक़ा उनका था, वही तरीक़ेकार था। वो फिर से गए मुसल्ले पर और बैठ कर मांगने लगे, अल्लाह हमें खाना दे दीजिए। माँ थी नहीं, बाहर थी, उनको पता भी नहीं था। और बेटा जब मुसल्ले से फारिग हुआ, उठा तो उसने देखा कि खाना मौजूद है, पेट भर के खा लिया। माँ ही पूछने लगी, मेरे बच्चे, मेरे लखते जिगर खाना खाया? वो कहने लगे, हाँ माँ, अल्लाह ताला ने हमें खिलाया और हमने खूब शिकम शेर होकर खाया। मेरी माँ और बहनों, ये कहाँ से खाना आया था? ये अल्लाह तबारक व ताला ने भेजा था सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि एक माँ की तरबियत अपने बच्चे के लिए इस तरह की थी। ये बुजुर्गान दीन की माएँ हैं, ये अवलिया अल्लाह की माएँ हैं। हज़रत मौलाना अली मियाँ रहमतुल्लाह अलैह कौन ना वाकिफ़ है उनसे, पढ़िए उनका तस्किरा, पढ़िए। ज़िक्र खैर के नाम से हज़रत मौलाना ने अपनी माँ का तस्किरा कई सफहात में जिक्र किया है। फरमाते हैं, मेरी माँ ज़बरदस्त हाफिज थी, ऐसी हाफजा कि बाज़ अइम्मा के नज़दीक औरत इमामत कर सकती है, तरावीह पढ़ा सकती है नफल नमाजों की, उसके मुताबिक हमारी माँ इमामत करती और तमाम घर की जो ख़वातीन थी वो सब के सब उनकी इमामत में शरीक होती और रमज़ान में एक अजीब माहौल होता।
बयान फरमाते हैं कि रमज़ान में एक अजीब माहौल होता, मेरी माँ पूरा कुरान पढ़ डालती पूरे दिन में और 10 पारे मजीद पढ़ जाती थी। और उनकी माँ ये दुआ किया करती थी, अल्लाहुम्मा आतिनी बिफजली का अफजल मा तुती इबादक सालिहीन। इस दुआ के नतीजे में अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मौलाना अली मियाँ रहमतुल्लाह अलैह जैसा फ़र्जंद उन्हें अता फरमाया। आप सब इस दुआ को याद करें। मैंने अपनी वालिदा को यह दुआ याद करवाई है और मैंने उनसे यह बात भी कही है कि जब आप इस दुआ को करें तो मेरी तरबियत को जहन में रख के, ख्याल में रख के ये दुआ करें। आप सब इस दुआ को याद करें। उनकी माँ ये दुआ का पढ़ा करती थी, ए अल्लाह मुझको वो बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ अता फरमा जो तूने अपने नेक बंदों को अता फरमाई। मेरी वालिदा इस दुआ को एहतमाम के साथ पढ़ती। औलाद की तरबियत करना सीखिए। मेरी माँ और बहनों इस बात पर तवज्जो दीजिए, अल्लाह को और अल्लाह के हबीब को अगर आप नाराज़ कर देंगी तो पूरी दुनिया नाराज़ हो जाएगी। अल्लाह को और अल्लाह के हबीब को अगर आप खुश करके जाएंगी तो पूरी दुनिया खुश हो जाएगी और आखिरत में अल्लाह भी खुश होगा। अल्लाह ने किसी मकाम पर आपको नहीं फरामोश किया। कुरान में आपका तज़किरा अल्लाह तबारक व ताला ने अलग से फरमाया, एक अछूता अंदाज, एक अलग अंदाज। कुरान उठाइए, खोलिए, देखिए, अहल ईमान की दुआओं का तस्किरा हो रहा है। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना आतिना मा वअत्तना अला रुसुलिक व ला तुख़ज़िना यौमल क़ियामा इन्नका ला तुख़लिफुल मीआद। रब्बना इन्ना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान अन आमिनु बिरब्बिकुम फआमन्ना। लेकिन जब कबूलियत का वक्त आया, मैं जब इस आयत पर पहुँचा तो मैं हैरान रह गया। मेरी माँ और बहनों गौर से सुनिएगा, जब इस आयत पर मैं पहुँचा हैरान रह गया। कुरान पाक के कई सफहात पीछे पलट कर देखे, कई सफहात आगे पलट कर देखे, लेकिन कोई कॉन्टेक्स्ट मुझे नहीं मिला। दुआओं का तस्करा हो रहा है तो सिर्फ मर्दों का तस्करा है, सिर्फ मर्दों का। अल्लाह तबारक व ताला सहाबा कराम की दुआओं का तस्करा फरमा रहे हैं। सहाबा कराम इस तरह से दुआ किया करते थे, किसी सहाबिया की दुआ का तस्करा नहीं, सिर्फ सहाबा की दुआ का तस्करा है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने जब अपनी तरफ से ये ऐलान किया कि हमने उनकी दुआओं को कबूल किया है तो जो अल्फाज इस्तेमाल किए, फरमाया फस्तजाबा लहुम रब्बुहुम अन्नी ला उज़ीउ अमल आमिलिन मिनकुम मिन ذكرٍ أو أنثى मिन ذكرٍ أو أنثى मिन ذكرٍ أو أنثى। गौर से सुनिएगा, मर्द और खातून उनकी ये दुआएं, मर्दों की ये दुआएं। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि हमने उनकी इस दरख्वास्त को कबूल कर लिया, और कबूल ही नहीं किया बल्कि हमने दोनों को शरीक किया। तुम भूल गए, तुमने जब दुआ की तो अपने बहनों को भूल गए, तुमने जब दुआ की तो अपनी माओं को भूल गए। ठीक है, कोई बात नहीं, तुम भूल गए तो कोई बात नहीं, हम याद रखेंगे अपनी बंदियों को। हैरान रह गया मैं, कोई अदीब होता, कोई इंशा परदाज होता, उसे ख्याल ना आता यहाँ पर, क्योंकि कोई सियाक नहीं मौजूद। जो हाफ़ज़ा हमारी बहनें हैं, जो आलमा हमारी बहनें हैं, वो घर जाकर कुरान पाक की इस आयत को देख लेंगी। अल्लाह तबारक व ताला ने जब कबूलियत का ऐलान किया तो फरमाया मिन ज़करिन औ उन्था, हम कबूल करेंगे। हमारी बंदियों को जो भूलता है भूल जाए, हम कभी नहीं भूलेंगे। जो शख्स भी नेक अमल करेगा हम ज़ाया नहीं करेंगे, चाहे मर्द हो या खातून हो, हम ज़ाया नहीं करेंगे। गौर करिए, हैरत का मकाम है। अल्लाह आपको किसी मौके पर नहीं भूला, अलग अलग नामों से, अलग अलग सिफात से आपका तज़किरा किया। इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल क़ानितीन वल क़ानितात वस्सादिकीन वस्सादिकात, जगह जगह आपका तज़किरा है। कभी आपने सुना कि सूरतुर रिजाल भी कुरान में कोई मौजूद है? मेरी आलिमा बहनें बताएं, मेरी हाफ़िज़ा बहनें बताएं, कुरान में सूरतुर रिजाल मौजूद है? किसी आलिम में हिम्मत जो कह दे? कुर्बान जाइए आप अपने अल्लाह पर, कुर्बान जाइए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कुर्बान जाइए दीन इस्लाम पर। सूरतुन निसा के नाम से पूरी सूरत मौजूद है। अलग से आपके मसाइल का तस्किरा किया गया है कुरान पाक के अंदर। पूरी सूरतुन निसा में ख़वातीन के मुतालिक तमाम मसाइल को अल्लाह तबारक व ताला ने अलग से बयान किया है। मेरी बहनों, किस किस एहसान का बदला देंगी आप? आज आप मगरबी तहजीब पर राज़ी हो गईं?
फरामोश कर दिया अल्लाह के नबी को, कैसे जवाब देंगी अल्लाह के नबी को। एक वो भी हमारी माएँ थी, एक वो भी हमारी बहनें थी, हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। 70 साल की उम्र है, खुश हो जाइए मेरी बहनों, खुश हो जाइए मेरी माओ। इस्लाम पर सबसे पहले ईमान लाने वाली, इस्लाम की सदाकत का सबसे पहले ऐलान करने वाली, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक सबसे पहले करने वाली एक माँ थी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ये शर्फ अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता फरमाया है। सबसे पहले जिसने इस्लाम की तस्दीक की है वो हमारी माँ हैं, तमाम मोमिनीन की माँ हैं वो, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। और सबसे पहले इस्लाम की सैराबी के लिए, इस्लाम के दरख्त को सींचने के लिए जिसका खून बहा है वो भी हमारी खातून। 70 साल की बूढ़ी औरत, गौर करिएगा मेरी बहनों, मेरी मुक़द्दस माओ, गौर करिए, दिल को खोल कर इन बातों को सुनिए, जहन में बिठा लीजिए। मगरबी तहजीब पर आज आप राज़ी हैं, अल्लाह तबारक व ताला को क्या जवाब देंगी आप, गौर करिए। सबसे पहली हमारी माँ, सबसे पहली हमारी बहन 70 साल की उम्र है। अबू जहल सामने आया, दोनों पैरों में रस्सियाँ बांध दी गई, घोड़ों को तैनात कर दिया गया, खींच दिया जाएगा, टुकड़े कर दिया जाएगा, हज़रत सुमैया को बीच से चीर दिया जाएगा। अबू जहल सामने आकर कहता है कि ए बूढ़ी औरत, दीने मोहम्मद से फिर जा, दीने मोहम्मद से फिर जा, तेरी जान बख्श देंगे। हज़रत सुमैया कहने लगी, ओ मक्कार, ओ बदबख्त, सामने से हट जा, सामने से हट जा। अपने बेटे को बुलाकर कहने लगी कि जाओ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से कह दो कि आपकी एक दीवानी, आपकी एक चहीती, आपकी एक लाडली उम्मती आपके नाम पर आज कुर्बान होने जा रही है, और उसकी ये ख्वाहिश है कि आप पहाड़ के पीछे तशरीफ़ ले आएँ। वो ये चाहती है कि जब उसके जिस्म से रूह परवाज़ करे तो आपकी शक्ल व सूरत उसके सामने मौजूद हो। ये थी हमारी माएँ, इस तरह की थी हमारी बहनें। अगर आप इफ़त मआब बन जाएंगी, अगर आप इज़्ज़त मआब बन जाएंगी तो नस्लें सुधर जाएंगी, पूरी बिरादरी सुधर जाएगी, पूरी इंसानियत राह रास्त पर आ जाएगी। लेकिन मेरी बहनों, अगर आप बिगड़ गईं तो याद रखिए पूरी जिम्मेदारी आपके ज़िम्मे होगी। अगर आप बिगड़ गईं तो इस इंसानियत को कोई सुधार नहीं सकता है। याद रखिए, मर्दों का काम बाहर है, वो अफराद से मुलाकात करते हैं, दीन की दावत देते हैं, लेकिन लोग उसमें उलझ कर रह जाते हैं, बात आई गई हो जाती है। लेकिन बहनों का काम घर में है। आज गैर मुस्लिम एतराज़ात करते हैं कि मुस्लिम बहनों के पास काम क्या है। इतना बड़ा काम अल्लाह तबारक व तआला ने आपके सुपुर्द किया है, इंसानियत की नर्सरी तैयार करने का काम अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ज़िम्मे डाला है। आप सुनना चाहती कितने वाकयात हैं, सैकड़ों वाकयात। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा जर्नैल एक बहन के ज़रिए से इस्लाम को मिला। सुनती होंगी वाकयात, सुनती होंगी, सिर्फ इशारे मैं कर रहा हूँ, अगर बयान करने लगूँगा बहुत तवील वक्त हो जाएगा। मेरी बहनों, सिर्फ मकसद इतना है कि दिल में आपके बात बैठ जाए, आप अल्लाह के नबी की चहेती बन जाएँ, अल्लाह के नबी आपके चहीते बन जाए, दीन आपका चहीता बन जाए। अगर आप कुरान की आवाज़ से अपनी ज़बान को तर कर लेंगी, गानों को छोड़ देंगी, फहश कलाम को छोड़ देंगी, गंदी बातों को छोड़ देंगी, तो फिर आपकी इसी कुरान से मशहूर होकर इंसानियत को उमर जैसा इंसान मिलेगा। जब पढ़ना शुरू किया उनकी बहन ने कुरान पाक को, तो उमर रज़ी अल्लाह ताला उनके दिल में हलचल पैदा हो गई, हलचल। और फिर दुनिया ने देखा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अनु के ज़रिए से इस्लाम को कितना बड़ा नफ़ा पहुंचा है। अल्लाह के नबी बारहा बयान फरमाया करते थे, बारहा, कि सारी दुनिया इस्लाम की मोहताज है, लेकिन इस्लाम को उमर की ज़रूरत थी। दुनिया को इस्लाम की ज़रूरत है, लेकिन इस्लाम को उमर की ज़रूरत थी। 22 लाख मुरब्बा मील पर इस्लामी परचम लहराया। गैर मुस्लिम कहते हैं, गैर मुस्लिम कोई मुसलमान नहीं, कि अगर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 3 साल और इस धरती पर ज़िंदा रह जाते तो सारी दुनिया में इस्लाम होता। मेरी माँ और बहनों, ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि उमर पैदा करें, आपकी ज़िम्मेदारी है कि हसन हुसैन पैदा करें, जो दीन के सिपाही हों, दीन के मुजाहिद हों। और ये तभी पैदा हो सकते हैं जब आप पाक बातिन बनेंगी, आप अल्लाह के नबी के अहकामात पर चलेंगी। वो कैसी सहाबिया थी, कैसी सहाबिया थी, हैरान रह जाते हैं, अक्ल हैरान हो जाती है जब वाकयात सुनते हैं। एक बाप की तबीयत ख़राब है, कहलवा भेजा अल्लाह के नबी की खिदमत में कि आपकी फुला उम्मती आपसे इजाज़त तलब करती है, बाप के दीदार के लिए, उनकी आयादत के लिए जाना है, शौहर घर पर मौजूद नहीं।
अल्लाह के नबी कहने लगे, बहन मैं कैसे इजाज़त दे सकता हूँ, ये कोई मेरा पर्सनली मामला नहीं है, ये तो अल्लाह तबारक व तआला का मसला है। अगर मौजूद नहीं है घर पर खाविन तो मत जाओ, घर के अंदर ठहरो। नहीं गई, अल्लाह के हबीब को राजी करना था। हर सहाबिया का यही मामला था कि नबी का इशारा हो जाए उस पर जान कुर्बान करो। नहीं गई। खबर आई चार पाँच दिनों के बाद कि वालिद मोहतरम का इंतकाल हो गया। फिर से अल्लाह के नबी की से इजाज़त तलब की, मेरी माओं और बहनों गौर से सुनिए, गौर से सुनिए, काश आपके दिल में मेरी बात उतर जाए। आज आप मामूली सी हाजत के लिए सड़कों पर निकल जाती हैं, वो भी बेहिजाब, पर्दा कहाँ गया आपका? अगर आप ये समझती हैं कि पर्दे में रहकर हम तरक्की नहीं कर सकते तो हैरत है आपकी अक्ल पर, हैरत है। अल्लाह तबारक व ताला भी पर्दे के अंदर मौजूद है, लेकिन दुनिया का कोई इंसान बता दे कि अल्लाह तबारक व ताला से बेहतरीन इंतज़ाम व इंसराम कोई चला सकता है? हमारा और आपका रब हमसे और आपसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाला, प्यार करने वाला, सारी कायनात का मालिक, ज़मीन व आसमान का मालिक पर्दे के अंदर मौजूद रहकर पूरी दुनिया के पूरी कायनात के इंतज़ाम व इंसराम को अच्छे ढंग से चला रहा है, जिसके बारे में कुरान कहता है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन दल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निह यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतून बिशैइन من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم। जिंदा है वो, जिंदा ज़बरदस्त है वो, ताकत वाला है, पूरी कायनात को संभालने वाला है, उसे ऊँग नहीं आती, उसे नींद नहीं आती, वो कायनात के इंतज़ाम व इंसराम को चलाने के लिए कभी बेबसी का इजहार नहीं करता, कभी थकता नहीं, कभी परेशान नहीं होता, कभी उकताता नहीं, एक लम्हे के लिए भी वो गाफिल नहीं, वो अपनी कुर्सी पर मौजूद है, गैब के पर्दों के अंदर मौजूद है। बताएँ मेरी माँ और बहनों, क्या अल्लाह तबारक व ताला सारी कायनात का इंतज़ाम व इंसराम नहीं चला रहा? आपके दिल में ये कहाँ से बात आ गई, किसने इस बात को बिठा दिया कि पर्दे में रहकर तरक्की नहीं कर सकते? हज़रत खदीजा से बड़ी बिजनेसमैन बन सकती हैं आप, अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से बड़ी आलिमा बन सकती हैं आप, हज़रत फातिमतुज़्ज़हरा से बड़ी मुत्तकी बन सकती हैं आप। कौन है इन औरतों से ज़्यादा कामयाब, कोई बताए अगर किसी में हिम्मत है? कोई नहीं कह सकता, क्योंकि कुरान कहता है उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कामयाब हैं वो सबके सब। वकुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, अदना से अदना दर्जे के सहाबिया, अदना से अदना दर्जे के सहाबी से मगफिरत का ऐलान है, कामयाबी का ऐलान है। लफ्ज़ फलाह इस्तेमाल किया गया है, जो हमारी बहनें आलिमा हैं वो जानती हैं कि लफ्ज़ फलाह किस माने में इस्तेमाल होता है, किस कामयाबी के लिए इस्तेमाल होता है। फलाह उस कामयाबी को कहते हैं जो ज़मीन व आसमान की कामयाबी पर हावी हो। बाकी अरबी ज़बान में बहुत अल्फाज हैं कामयाबी के, सहाबा के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया वो फलाह का इस्तेमाल किया, दारैन की फलाह अल्लाह ने उन्हें नसीब फरमाई। मेरी माँ और बहनों, मैं ये वाकिया बयान कर रहा था कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया, अल्लाह के नबी ने फिर इजाज़त नहीं दी, कहने लगे कोई ऐसी ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह कह चुके हैं वक़र नफ़ी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, घर में रहो, घर में बाइज्जत बनो, बाइज्जत बेहयाई का समा मत फैलाओ, बाइज्जत बनो, बाइज्जत बनना है तुम्हें। ये नबी का नहीं अल्लाह का फरमान है, अल्लाह का, इसलिए कैसे इजाज़त दे दी। इंतकाल हो गया, तजहीज़ व तकफीन के बाद सहाबा कराम जनाजा लेकर आए और उन बहन के घर में रख दिया और सब बाहर निकल गए, आंखों में आंसू आ गए, रोने लगी, फरमाने लगी, ए अल्लाह तू जानता है तेरे महबूब के लिए मैंने अपने बाप की आयादत नहीं की, तू जानता है, तू गवाह है ना इस बात पर, तेरे महबूब का दीन न टूटे, मेरी आसरा मेरी आरजूएं टूटती हैं तो टूट जाएं, लेकिन तेरे हबीब ने मना किया, इसलिए मुझे इस बात को, मैं इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकी कि मैं महबूब का कहना न मानूं और मैं जाकर के मुलाकात करूं। ए अल्लाह, अगर तू मेरे इस अमल से राजी हो गया है तो मेरे वालिद की मगफिरत फरमा दे। सहाबा बयान फरमाते हैं कि चंद रोज के बाद ख्वाब में किसी शख्स ने देखा, पूछा क्या हाल चाल है, कहने लगे बेटी की दुआ के सदक़े में अल्लाह तबारक व ताला ने मेरी मगफिरत फरमाई। बताइए मेरी बहनों, अगर हमारी वो बहन चली जाती और आयादत कर लेती, हमारी वो बहन चली जाती और वो मरसिया खानी कर देती या कुरान खानी पढ़ देती जा करके, तो क्या अल्लाह तबारक व ताला उन्हें इतना बड़ा अज्र देता जितना बड़ा अज्र सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के नबी के अकवाल की लाज रखने में उन्होंने अदा किया?
कौन कह सकता है। उलमा बयान फरमाते हैं, हमारे अकाबिर उलमा, कि जब किसी नस्ल में फहाशी फैल जाती है तो अगर अल्लाह तबारक व तआला का ये फैसला होता है कि हम इन नस्लों में कोई बुज़ुर्ग पैदा करेंगे, हम इन नस्लों में कोई अल्लाह वाला पैदा करेंगे, हम इन नस्लों में कोई नबी, जब नबी की आमद का वक्त था तब की बात कर रहा हूँ, नबी पैदा करेंगे, तो अल्लाह उस फैसले को टाल देते। अगर मेरी एक बहन, मेरी बहनों गौर से सुनिए, काश मेरी बात दिल में उतर जाए आपके, अगर मेरी एक बहन बदचलन का शिकार हो जाती है, गलत रास्ते पर चल पड़ती है, तो ये अल्लाह का फैसला है कि अगर उसकी नस्ल में कोई अल्लाह का वली पैदा होना होता है तो अल्लाह उस फैसले को बदल देते हैं, टाल देते हैं। आइए अपने महबूब की ज़िंदगी में, आइए कमली वाले की ज़िंदगी में, देखिए किस तरह से उनकी माँ थी, कैसे उनके वालिद मोहतरम थे। हज़रत अब्दुल्ला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद, अल्लाह राज़ी हो जाए उनसे, लाखों रहमत हो उन पर, लाखों सलाम हो उन पर, मक्के के बाज़ार में घूम रहे हैं, टहल रहे हैं, एक यहूदिया खातून, तौरात की बहुत बड़ी आलिमा, हज़रत अब्दुल्लाह पर नज़र पड़ी, उनका हाथ पकड़ लिया, हाथ पकड़ कर कहने लगी, बहुत बड़ी आलिमा थी, हाथ पकड़ कर कहने लगी कि अब्दुल्लाह मुझसे निकाह कर लो। पाक सिफत इंसान, अल्लाह के नबी के वालिद माजिद, वालिद मोहतरम कितने बाहया होंगे, कितने बागैरत होंगे, आप खुद समझ सकती हैं, बताने की ज़रूरत नहीं। हाथ छुड़ा कर भागे, ये क्या हो गया, एक अजनबी लड़की ने, एक अजनबी खातून ने मेरा हाथ पकड़ लिया, हाथ छुड़ा कर भागे वहाँ से। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह हो गया आपका। चंद दिनों के बाद फिर से वही खातून उसी बाज़ार में मिल गई, फिर से हाथ पकड़ लिया, अब्दुल्ला तेरे माथे का नूर क्या हुआ, अब्दुल्ला तेरे माथे का नूर क्या हुआ, तूने ये समझा था कि मैं कोई बदचलन औरत हूँ, तूने ये समझा था कि मैं गलत रास्ते पर चलने वाली कोई खातून हूँ, हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। फिर उन्होंने बताया कि मैं गालिबन उनका नाम मल्लिका था, फिर उन्होंने बताया कि मैं यहूदिया यहूदी मज़हब की बहुत बड़ी आलिमा हूँ, बल्कि सबसे बड़ी आलिमा हूँ, और मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद की निशानियाँ तौरात के अंदर पढ़ी, मैंने पढ़ा है कि जो उनके वालिद मोहतरम होंगे, जो उनके वालिद माजिद होंगे, उनकी पेशानी पर एक नूर होगा जो फूट रहा होगा, और उसको हर कोई नहीं बल्कि अल्लाह वाला ही पहचान सकेगा, मैंने उस नूर को तेरे माथे पर देखा था, इसलिए मैंने निकाह की ख्वाहिश का इजहार किया था, अब तो वो नूर ही नहीं तेरे माथे पर, कहाँ चला गया, किसके सुपुर्द कर दिया, अब जा मैं तुझसे निकाह के लिए तैयार नहीं। हज़रत अब्दुल्लाह किया निकाह हो चुका था उस वक्त हज़रत आमना से। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, आदम से लेकर के आज तक जिसकी नस्ल में मैं पैदा हुआ हूँ उसमें से एक भी मर्द, कसम खा के, एक भी मर्द, एक भी औरत ऐसी नहीं हुई जो बदचलन हो। ये नबी का फरमान है, किसी आम इंसान का नहीं, आदम से लेकर मेरे वालिद माजिद तक, इस दरमियान में जितने भी मर्द आए, इस दरमियान में आमना से हव्वा से लेकर आमना तक, इस दरमियान में जितनी भी खातून आई, इन खातूनों में से पूरी लड़ी देखते चले जाइए, और इन मर्दों में से पूरी लड़ी, पूरी कड़ी मिलाते चले जाइए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, कसम खा के एक भी शख्स, एक भी खातून, एक भी मर्द बदचलन नहीं था। अंबिया की पैदाइश ऐसे ख़ानदानों में होती है, ऐसी नस्लों में अंबिया को पैदा किया जाता है, ऐसी नस्लों में बुजुर्गान दीन को पैदा किया जाता है, अगर उसमें किसी एक शख्स की नीयत भी बिगड़ जाती, अल्लाह की कसम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आमना के बतन अतहर से कभी पैदा ना होते। अल्लाह के नबी ने फरमाया, वो काफिर थे, वो मुशरिक थे, वो जालिम थे, वो जाबिर थे, सब कुछ थे, लेकिन बदचलन नहीं थे। ये इतना भयानक गुनाह है, इतनी बदतरीन सज़ा है ये अल्लाह तबारक व ताला से, कि अगर आपकी नस्लों के ज़रिए से खैर की उम्मीदें होती हैं तो इस भयानक गुनाह की वजह से अल्लाह तबारक व ताला उन बरकात को छीन लेते, और फिर उस पूरी नस्ल में खैर का कोई वजूद नहीं होता। मेरी माँ और बहनों, काश इस बात को आप समझें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद चल बसे। आप बतने अतहर में हैं, चल बसे आपके वालिद मोहतरम, अभी आप दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए,
आपके दादा जिंदा हैं, आपकी दादी जिंदा हैं। अब्दुल मुत्तलिब एक दिन कहने लगे अपनी अहलिया से, पूछो आमना से कौन सी इतर इस्तेमाल करती है, पूछो जरा आमना से, क्या लोग कहेंगे, क्या बातें बनाएंगे कि खाविंद मौजूद नहीं है, ये कौन सी इतर इस्तेमाल करती है, पूरा घर महकता है, बाहर पूरा मक्का महक रहा है, पहाड़ों से खुशबू आ रही है, पूछो जरा इससे। ना तो मुझे ये मिस्र की इतर मालूम होती है, ना शाम की मालूम होती है, ना ये इराक की मालूम होती है, और इसे ज़रा पूछो ला करके ये कौन देता है, इसे कितनी बदनामी हो जाएगी। हम काबे के मुतवल्ली हैं, हम काबे के कलीद बरदार हैं, चाबी उसकी हमारे पास है, देख रेख की जिम्मेदारी हमारे ज़िम्मे है, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे कि अब्दुल मुत्तलिब की बहू देखो ऐसा करती है, बेवा है फिर भी ऐसी इतर का इस्तेमाल करती है। दादी कहने लगी, अरे तुम इसकी बात करते हो, आमना तो जहाँ थूकती है वहाँ पर खुशबू आती है, इससे ज़रा ये तो पूछो कि ये इतर लगाती है तो ठीक है, ये पीती क्यों है। अल्लाह के नबी आपके बतने अतहर में मौजूद है। हिम्मत नहीं हो पाई, हजरत आमना के पास जाती हैं उनकी दादी, और जब जब चाहती हैं कि सवाल करें, इतना रोब, डर जाती हैं, कहने लगी मैं क्या करूं, मैं कई मर्तबा इस बात की हिम्मत कर चुकी हूं कि मैं जा करके सवाल करूं आमना से कि ये इतर कौन सा इस्तेमाल करती है, लेकिन जब उसके सामने पहुंचती हूं तो लर्जा तारी हो जाता है। मेरी माओ और बहनों बताइए, अगर आज आपके सामने गली का कोई औबाश खड़ा हो तो क्या आपके चेहरे को देख कर उस पर लर्जा तारी हो सकता है? हरगिज़ नहीं। क्यों? क्योंकि तहारत की वो सिफत हमारे कुलूब में मौजूद नहीं। अगर आज भी हमारे कुलूब में, हमारी माओ और हमारी बहनों के कुलूब में तहारत की सिफत पैदा हो जाए, अल्लाह की कसम गली का कोई गुंडा छेड़ने की हिम्मत न करे, अल्लाह की कसम। किसी की हिम्मत ना हो कि आपसे नज़रें मिला ले। एक खातून की हिम्मत नहीं होती थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतने अतहर में हैं, हज़रत आमना की पाक दामनी का ये आलम है कि उनकी हिम्मत नहीं थी कि उनसे नज़रें मिला करके बात कर सके। बड़ी हिम्मत करके एक दिन अब्दुल मुत्तलिब ही ने सवाल किया, बड़ी प्यार से बातें बना कर, बिटिया बड़ी बदनामी हो जाएगी, बताओ ज़रा कौन सा इतर इस्तेमाल करती है, ला करके कौन देता है, खाविंद मौजूद नहीं है। रोने लगी हजरत आमना, कहने लगी क्या बताऊँ अब्बा जान, जब से अल्लाह तबारक व ताला ने मेरी झोली में ये बंदा डाला है, तब से न जाने कौन कौन सी चीज़ें, मैं निकलती हूँ गलियों में तो पत्थरों से आवाज़ आती है अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, दरख्त झुक जाते हैं अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अब्बा जान अगर आप हैरत न करें, अगर आप ये न कहें कि आमना पागल हो गई, तो मैं आपको राज की बात बताऊँ, जब सूरज निकलता है तो सलामी देता है और जब सूरज ग़ुरूब होता है तो सलामी देता है। अब्बा जान अगर आप मुझे दीवानी न कहें तो मैं ये वाक़ी आपको बताऊँ, ये कौन सी चीज़ थी, उनकी तहारत थी, उनकी पाक दामनी थी उनके पास, ये थी हमारी माएँ और बहनें, ऐसी थी कि घर के किसी बड़े फ़र्द की भी हिम्मत ना हो, अगर पाक दामन औरत हो, पाक दामन बहन हो, पाक दामन माँ हो, तो घर के किसी फ़र्द की भी हिम्मत ना हो कि वो आपसे नज़रें मिलाकर बात कर सके, बाहर के किसी इंसान की क्या मजा। मेरी माँ और बहनों, अल्लाह तबारक व ताला ने आप पर एहसान किया है, अल्लाह ताला ने इतने अजीम एहसानात आप पर किए हैं, जगह जगह आपको याद रखा है, जगह जगह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जगह जगह आपको याद रखा है, जगह जगह इनके एहसानों का बदला नहीं देंगी तो किसके एहसान अदा करेंगी। ये दुनिया का धोखा है, दुनिया का धोखा। अगर आप ये समझती हैं कि हम अगर माहौल के हिसाब में आ जाएंगे, हम माहौल में ढल जाएंगे तो हम कामयाब हो जाएंगे, आप बता दें कि कोई भी ऐसी बहन हमारी, कोई भी ऐसी माँ हमारी जो बेपर्दा रहती हो, जो पाक दामन न हो, जो पाक बातिन न हो, वो कामयाब हुई हो। चैलेंज है मेरा ये, आदम से लेकर आज के ज़माने तक कोई ऐसी खातून गुजरी हुई हो जो पाक दामन न हो, पाक नीयत न हो, साफ चालो चलन उसके ना हो और वो दुनिया में कामयाब हो गई? एक भी मिसाल आप पेश नहीं कर सकती, कसम खा के एक मिसाल। हज़ारों ऐसी पाक दामन औरतों के वाकयात मैंने पढ़े हैं और मैंने देखे हैं, और कई वाकयात मैंने आपके सामने बयान भी किए हैं। कौन ऐसा इंसान है जो कह दे कि इनमें से कोई खातून ऐसी थी जो नाकाम हुई, किसी महाज पर नाकाम, हर महाज पर अल्लाह तबारक व ताला ने कामयाबी दी।
इसलिए समझिए समझिए सहाबा जैसी मोहब्बत पैदा करिए अपने दिलों के अंदर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जैसी मोहब्बत उनकी थी, मेरी बहनों वैसी मोहब्बत पैदा करिए। कुर्बान हो जाइए नबी की हर अदा पर, कुर्बान हो जाइए नबी के हर हुक्म पर, कुर्बान हो जाइए अल्लाह तबारक व तआला के इस दीन इस्लाम पर, और अपने बच्चों को कुर्बान कर दीजिए, कुर्बान कर दीजिए अपने बच्चों को। हजरत सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह की माँ, वक्त आ गया जिहाद का, वक्त आ गया अल्लाह के रास्ते में निकलने का। इजाज़त तलब की खादमा से, मुझे इजाज़त चाहिए, अल्लाह की तरफ से मुनादी आई, अल्लाह के दीन को आज मेरी ज़रूरत है, ज़रूरत पड़ी तो खून भी दूंगा, ऐलान हो गया है, इसलिए मुझे इजाज़त चाहिए। खादमा ने इजाज़त नहीं दी। हज़रत सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह की माँ नमाज में मशगूल, जैसे ही सलाम फेरा, खादमा को मुखातब होकर फरमाने लगी कि ये खादमा, बेशक तू सैयद अहमद से बड़ी मोहब्बत करती है, मैं जानती हूँ कि तुझे बहुत मोहब्बत है, तूने पाला है उसे, लेकिन याद रखना मुझसे ज़्यादा तुझे मोहब्बत नहीं है, मसला दीन का है, इसलिए बेटा मैं तुझे इजाज़त देती हूँ, जा तू जा अल्लाह के रास्ते में तुझे निकलना है, जा निकल जा। हजरत सैयद अहमद शहीद निकलते हैं और अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए। आज उनको दुनिया जब याद करती है तो नाम के आगे शहीद लगाती है, नाम के आगे। ये किसकी तरबियत थी, किसकी तरबियत थी। हजरत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की माँ के हालात पढ़िए। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आपने बहुत पढ़ा होगा, मर्दों से गुजारिश करता हूँ कि मौलाना के बारे में पढ़ें, अपनी बहनों से, अपनी माओं से, मुकद्दस और मुहतरम माओं से गुजारिश करता हूँ, उनकी वालिदा की ज़िंदगी पढ़ें, अल्लाह के लिए उनकी वालिदा की ज़िंदगी पढ़ें। कैसी कुर्बानियाँ थी उनकी, तब जा कर के मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह जैसा एक नामवर और जय्यद आलिम दीन पैदा हुआ, इसने सारी दुनिया को दावत व तबलीग के नूर से मुनव्वर फरमाया। पढ़िए उनकी माँ की सीरत को, निज़ामुद्दीन औलिया जहाँ मरकज़ निज़ामुद्दीन आज वाक़े है, पढ़िए उनकी वालिदा की सीरत को। क्यों नहीं पढ़ती आप, कहाँ पढ़ी हैं आप गानों में बजानों में, कहाँ पढ़ी हैं आप, ये दुनिया धोखे का घर है। कुरान कहता वा इन औहनल बुयूत लबैतुल अनकबूत, मकड़ी का जाल है, कुरान ने कहा बल्कि उससे भी बदतर है ये दुनिया, मकड़ी का जाल फिर भी मजबूत होता है, उससे कम मजबूत है। इसलिए मेरी माओ और बहनों, बात को ख़त्म करता हूँ, बस दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला इस्लाम को फिर से वो माएँ, इस्लाम को फिर से वो बहनें अता करें जो हमारी माएँ और बहनें पहले थी, और उनके ज़रिए से हसन और हुसैन और उमर पैदा हुए और फिर इस्लाम को बड़ा नफ़ा पहुँचा। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि हम सबको